तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। मार ले भाई, मार ले, ले मार ले भाई, मैं पीछे होके खड़ा हूं, मार ले मेरी। ये गन फट कर मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। ये क्या है? अब बोल ना मादर चोद। मौत को छू के टक से वापस आ सकता।